बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो हमारी वीडियो है वो गाड़ी की ट्यूनिंग के रिलेटेड है और आपको बताएंगे गाड़ी की ट्यूनिंग में कौन कौन सी चीज़ें सर्विस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी थ्रोटल हो गई जो कि मैंने खोल ली है। टैपेट कवर खोला हुआ है टैपेट करने के लिए, प्लग खोले हुए हैं और प्लग जो है अभी 50-50 बाकी हैं। सर्विस हो के ये प्लग चल जाएंगे। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एयर फ़िल्टर भी इसका सर्विस होने वाला है, हवा मार के साफ़ करेंगे और यही चल जाएगा। थ्रोटल इसकी काफ़ी गंदी है, ये देखें ब्लैक भी पड़ी है अंदर से। तो थ्रोटल सर्विस करेंगे और आपको दिखाएंगे कि थ्रोटल कैसे सर्विस करते हैं। इसकी ट्यूनिंग में एयर फ्लो सेंसर को भी सर्विस करते हैं, यह भी खोल के सर्विस करना है, आपको दिखाता हूँ ये कैसे सर्विस करते हैं। आपने एक ब्रश की मदद से इसको अच्छे तरीके से पहले सर्विस करना है। इसके अंदर जो कार्बन वगैरह आई हुई है आपने वो उतारनी है केमिकल की मदद से। इसे अच्छे तरीके से सर्विस करना है कारपेट क्लीनर नासा के साथ। बड़ी कार्बन जमी हुई। फिर इसे केमिकल से अच्छे तरीके वॉश करना है कमल को। सर्विस करने से पहले उसके ऊपर जो एयर फ्लो का जो रिंग लगा होता है उसे यहाँ से उतार लें। अगर इसे केमिकल या पेट्रोल वगैरह लग जाए तो फूल के बड़ा हो जाता है। जब हम इसको फिट करते हैं तो ये इसकी फिटिंग भी सही नहीं होती रिंग की वजह से और गाड़ी कोड दे जाती है एयर फ्लो सेंसर का। तो सबसे पहले हम रिंग को उतार लेंगे। एयर फ्लो सर्विस करने का तरीका ऐसे सर्विस करना है आपने अच्छे तरीके से। ये हमारा एयर फ्लो सर्विस हो गया। अब हम इसे थोड़ा ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद हम इसे फिट करेंगे रिंग लगा के।